एक समस्या और है, आपने एक्सप्रेस वे का अधिग्रहण के लिए जमीन ले ली, किसानों को कोई आपत्ति नहीं हुई। अब आप कॉरिडोर के नाम पर जमीनों का अधिग्रहण कर रहे हैं। हमारे क्षेत्र में कई गांव हैं जिनकी 500 एकड़ के करीब जमीन अधिकृत हुई है। पिछले 8-9 सालों से जो रेट तो जमीन के बहुत बढ़ गए, लेकिन जो आपका स्थानीय जो रेट है, जो किसानों को सर्किल रेट है, वो ना बढ़ने की वजह से ग्राम गोविंदपुरी के हैं, छतरी के हैं, खड़खड़ी के हैं, खरकौदा कौल मार्ग पर अभी कई गांवों के लोग, हमारे मंत्री जी भी बैठे हैं, इनके सामने भी ये बात आई है। आपके माध्यम से सरकार को भी अवगत करा रहा हूं, पिछले 4-5 महीने से लगातार। समाप्त करें। अरे ये कुर्सी में मरज है या आप में? जो बैठे वही समाप्त की बात करें, और जब यहाँ बोल रहे थे तब ना सूझी कि समाप्ति करना। मान्य अध्यक्ष जी की तरफ से दी गई व्यवस्था है। मैं समस्या गिना रहा हूँ, माननीय अधिष्ठाता महोदय, मैं समस्या गिना रहा हूँ, भाषण नहीं दे रहा। आप, मैं तो समस्या गिना रहा हूँ, मैं कोई भाषण दे रहा हूँ क्या? हैं? वहाँ जाके सब तटस्थ हो जाता है। अब ये पूरा इधर का रहता है ना उधर का रहता है। अब कल भी माननीय ये सब पूरा सदन जानता है, ने बैठक कल भी कहा ये मेरे महबूब है। तो अब अध्यक्ष जी के महबूब का माध्यम आपके से हैं तो हमारी तो गर्दन काटेंगे और क्या करेंगे। ये कई गांवों के किसानों की बड़ी गंभीर समस्या है। जो रेट वहां पर 50 लाख के आसपास है प्रति बीघा, अब वहां किसानों को 2.5 लाख रुपए मिल रहे हैं। अब कैसे किसानों का उद्धार होगा, और उस कॉरिडोर से किसान को क्या फायदा होगा? उसकी जमीन लेके आप किसी को भी दें, किसी व्यापारी को दें या किसी सरकार की कोई योजना चलाएं, किसान की तो जमीन जा रही है, कम से कम उसका बाजार मूल्य तो कम से कम मिल जाना चाहिए। मैं